We'll wait for 2 minutes and then we'll. Okay, good evening to all. Good evening, sir. Other students are having classes or something right now? No, if it is like that, then I would have cancelled it. That's why I was asking, and I thought I should mention ki if you are having classes, then let me know so that I will cancel this session. Maybe tomorrow we will conduct for 2 hours or something. What happened, Gauri? In our previous session, we have seen about while loop and for loop. We will see few questions on that. These programs we have to see today.
So is the screen visible to you? Yes. So we'll take first program. So I'm doing now this program. Till now I have done that on a terminal window. This I am doing it on Thony. You can do that on that terminal window also, not an issue, or in any of the IDE, Anaconda, PyCharm, anything. I am doing it is on Thony. So it is always like you write first of all hash and with the program name, so that next time when you are opening this file, you will get to know that okay, this program is about that. So I will save this. What is the name of the program? Program to print first n number using loop. Using while loop. Program to print first n numbers using while loop. Yes. Now, the thing is, how we are going to do this? So simple way is I have to use while loop, that for sure. I can't use for loop. So I'll take I is equal to 1 while I is less than 11. Print I. Yes. Save it. Yes, sir. Okay. Sir, increment. Increment was here. I. Then I plus is equal to 1. So you can see over here, it is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. समझ में आया क्या किया हम लोगों ने? हमारा प्रोग्राम में क्या करना है? प्रोग्राम टू प्रिंट फर्स्ट 10 नंबर्स यूजिंग व्हाइल लूप। व्हाइल लूप को यूज करके फर्स्ट 10 नंबर प्रिंट करना है। तो कैसे करेंगे? I इज इक्वल टू 1, व्हाइल I इज लेस देन 11। व्हाई इट इज लेस देन 11? बिकॉज I इज 1 टू 10, वी हैव टू फर्स्ट प्रिंट फर्स्ट 10 नंबर्स। सो फर्स्ट 10 नंबर्स आर 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। So I less than 11 means it will run this loop for I is equal to 10. So print I. क्या होगा? पहले I की value 1 है, तो ये I की value check करेगा. I is less than 11, 1 means less than 11. Print I, तो 1. यहाँ पे 2. So I less than 11, print 2. I less than 3, one. So 1 is less than 11 means print I. So 1 will be printed. Then I plus is equal to 1 means I is incremented by 1. Now what will the value of next I? 2. So 2 is less than 11. Yes, print I. So 2. Increment I. 3. 3 is less than 11. Print I. 3. ठीक है, फिर increment किया 4. 4 is less than 11. Print I. फिर it is in less than 11. Print I. 5. फिर less than 11. 6. Increment हुआ. फिर यहाँ पे गया. 6 is less than 11. Yes, true. तो लूप में रहेगा प्रिंट आई, सो 6 प्रिंट हो जाएगा. फिर क्या होगा? 9 पे आएगा. 9 इज लेस देन 11, प्रिंट 9. तो 9 प्रिंट हो गया. इंक्रीमेंट 9, तो क्या हो जाएगा? इंक्रीमेंट आई 10. तो 10 इज लेस देन 11,
10 is less than 11 means that is true. So print I. So print I means print 10. Now again I'll increment this. So I is 11. 11 is less than 11. No, 11 is equal to 11. So yahan pe ye loop fail ho jayega. So jo hai fir yahi pe stop ho jayega hamara. So we will get from 1 to 10. So this is a very simple program. अभी आपको मालूम है खाली सिंटेक्स याद रखना है, यहाँ पे कॉलन आता है, दैट्स इट। दूसरा प्रोग्राम लेंगे। प्रोग्राम टू प्रिंट फर्स्ट 10 ऑड नंबर्स यूजिंग व्हाइल लूप। यूजिंग व्हाइल लूप कैसे करेंगे? आई इज इक्वल टू 1 while I less than 11, मैं क्या बोला है? Odd number, first 10 odd number. तो हमें एक if condition डाल देंगे, क्या डालेंगे? If I is less than 20, sorry. फर्स्ट 10 ऑड बोला है, मतलब एक एक नंबर में छोड़ के 1, 3, 5, सो हम लोग क्या करेंगे 20 तक ले लेते हैं। एक नंबर ज्यादा लिया तो भी चलेगा। आई इज लेस देन 21 इफ आई मॉड्यूलो 2 इज इक्वल टू 0 प्रिंट आई। I plus is equal to 1. ठीक है, 10 odd है ना, odd while loop. क्या लगता है रन होगा क्या? हेलो, प्रिंट फर्स्ट 10 ऑड नंबर्स, तो 10वां ऑड नंबर कौन सा होता है? 19 होगा। ठीक है, व्हाइल लूप यूज किया है। ओके, अभी हो गया। ठीक है, ये प्रिंट आई अंदर क्यों आया? क्योंकि वो इफ के अंदर है, बट दिस आई इज द पार्ट ऑफ वाइल्ड लूप, सो वाइल्ड के कॉलन के हिसाब से आएगा वो। ठीक है, सो रियल चेक 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19, सो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10। ठीक है, have you understood this? Yes. कैसे हुआ बताता हूँ मैं आपको। प्रोग्राम टू प्रिंट फर्स्ट 10 ऑड नंबर्स यूजिंग व्हाइल लूप। तो कैसे आया? तो पहले i इज इक्वल टू 1, 10 नंबर बोला हुआ है, मतलब ऑड, मतलब या इवन भी होता तो भी एक नंबर छोड़ के करना है। अगर फर्स्ट 100 नंबर बोला होता ऑड नंबर, तो हम लोगों ने यहाँ पे 200 या 201 लिया होता है। यहाँ पे 20 किया तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि 19 हमारा लास्ट नंबर है। ठीक है, और इवन होता तो भी हम लोग व्हाइल आई इज लेस देन 20 ले देते हैं। जो भी नंबर बोला है ऑड या इवन, उसका डबल कर देने का बस। ठीक है, इवन केस में यहाँ पे एक्स्ट्रा 1 हो जाएगा, या उसकी भी जरूरत नहीं है। 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 नहीं तो 21 करना पड़ेगा इवन है तो, और ऑड है तो 20 पे भी चल जाएगा। वैसे आप अगर एक हैबिट बनाकर रखते हो ये, तो इट्स गुड। जब भी आपको इवन और ऑड करना हो, तो अगर वो 100 नंबर है तो 200 होना चाहिए, तो 200 प्लस 1 करके रखो आप, ताकि वो ऑड और इवन दोनों में सेम ही बैठेगा वो। ऐसा अभी
यहाँ के बाद अगर मैं प्रिंट देता तो फर्स्ट 20 नंबर को प्रिंट कर देता, बट इधर क्या बोला है ऑड नंबर। तो ऑड नंबर मतलब क्या होता है, वो नंबर जो कि 2 से डिविजिबल नहीं होते हैं। तो यहाँ पर क्या डाल दिया मैंने, अगर वो 2 से डिविजिबल नहीं है, ये क्या है आई मॉडुलो 2। व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दिस, आई मॉडुलो 2 मींस अगर आई की वैल्यू 2 आती है, सो 2 मॉडुलो 2 तो रिमाइंडर 0। रिमाइंडर 0 आ रहा है मतलब ये रिमाइंडर देता है, ये जो टर्म है इट गिव्स यू रिमाइंडर। I modulo 2 means reminder देगा, तो 2 अगर I की value suppose 2 हुई यहाँ पे, जब उस time में यहाँ पे 0 आ जाएगा तो 2 print में नहीं जाएगा। फिर जब 3 आ गया यहाँ पे I की value suppose, तो 3 modulo 2 तो reminder क्या बचता है 1, 1 is not equal to 0, 1 is not equal to 0, so print I, तो 3 print होगा। ये पहले आप ले लो 1, ले लो 1 से start करेंगे, so 1 is percentage modulo 2, so that will give you 1, 1 is not equal to 0, so print 1. 2 modulo 2, 0, so it is equal to 0, it is not equal to 0, 2 नहीं आएगा। फिर 3 modulo 2, so 1, तो 3 आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि जो इसके साथ ये करने के बाद, i की value put करने के बाद, उसका reminder 0 नहीं आना चाहिए। तो 5 का साथ अगर इसको हम लोग divide करेंगे, तो reminder क्या आएगा, 1 आएगा, क्योंकि 2, 2 जा 4, 1, so 1 is not equal to 0, so यहाँ पे 5, फिर 7, फिर 9, 11, 13, 15, 17, 19, ठीक है, तो इस वजह से रन करता जाएगा, और हर बार आई की वैल्यू 1 से स्टार्ट होगी, यहाँ पे फिर इंक्रीमेंट होके फिर 2 हो जाएगा, फिर 2 के बाद यहाँ पे आने के बाद 3 हो जाएगा, फिर 4 आ जाएगा। खाली ये कंडीशन क्यों डाली है हम लोगों ने, ताकि वो ऑड को चेक कर सके वो, और प्रिंट कर सके, अगर वो ऑड है तो प्रिंट हो जाएगा। आर यू गेटिंग दिस, हेलो? यस सर। अगर समझ में आ रहा है तो ये प्रोग्राम आपके सामने खुला है, इसमें छोटा सा चेंज किया मैंने, ये लो, पहले मैं ऑड वाला ग्रुप पे डाल देता हूँ, प्रिंट शॉट लेके, प्रिंट शॉट लेके अभी ये ग्रुप पे आ जाएगा आपके व्हाट्सएप ग्रुप पे। और आपको करना क्या है, ये ऑड नंबर आ गया इसमें, ठीक है, क्या हो गया, इंटरनेट वर्क तो कर रहा है, इधर भी वर्क कर रहा है, ठीक है, एक काम करते हैं, उधर व्हाट्सएप पे प्रॉब्लम आ रहा है तो मैं ये चैट बॉक्स में डाल देता हूँ आपके, इजी है वैसे, आगे मैं क्या करने वाला हूँ, क्या बोलने वाला हूँ, वो भी आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अभी आप लोगों को क्या करना है,
ये वाला प्रोग्राम करना है। तो जिसका हो जाता है वो मुझे व्हाट्सएप कर देगा, और सपोज किसी के पास सिस्टम नहीं है तो आप नोटबुक पे लिख के भी मुझे व्हाट्सएप कर सकते हो, ठीक है। सो यू हैव 2 मिनट्स ऑफ टाइम। अभी मैंने एक चेंज किया, इवन किया है, बस। सो डू दैट। प्लीज शेयर विथ मी आउटपुट ऑल्सो। वाई? बिकॉज आप लोग अलग अलग इस पे कर रहे हो तो मुझे समझ में नहीं आएगा कि कैसा रहा हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है। इसीलिए इट्स बेटर इफ यू इम्प्लीमेंट सेंड मी विद द आउटपुट। सर व्हाट्सएप कर। हाँ व्हाट्सएप कर दूँ। कर दिया सर। जानवी आपका 4 से क्यों स्टार्ट हो रहा है? ओके ठीक है ठीक है ठीक है। वो दूसरे फोटो में आएगी। तो जानवी है सेंड, अक्षय है सेंड, साहिल है सेंड एंड करण है सेंड। 4 स्टूडेंट हैव सेंड। बाकी लोग प्लीज जल्दी भेजो। कोड तो ठीक ही लग रहा है सिद्धि, फिर क्यों नहीं आ रहा आउटपुट? पता नहीं सर। I is equal to 1 while I is less than 21 कॉलन डाला, ठीक है। If is equal to 0 print I, ठीक है। एक बार ये बंद करके चालू करो तो। सेव किया है क्या इसको? अच्छा ठीक है। हाँ ये टर्मिनल विंडो है, ठीक है। आप इसको बंद करके कॉपी कर लो, उसको बंद करके वापस से पेस्ट करके करो फिर। गौरी आपने जो भेजा है ना वो मेरे को ऑड का भेजा है, मेरे को इवन का चाहिए। इवन का भेजो।
सिद्धि ये ऑड वाला मैं आपको भेजता हूँ गौरी का, देखो आप वैसे किया उन्होंने भी। और ओके सर। आउटपुट और अच्छा, प्रीति हैज ट्राइड समथिंग डिफरेंट, प्रीति दैट इज ऑल्सो ओके। प्रीति आउटपुट दे रहा है ना, दे रहे वैसे। अच्छा प्रीति, अगर इसमें इवन का करना हुआ तो कैसे करेंगे, सॉरी ऑड का करना हुआ तो कैसे करेंगे? सर आई इक्वल्स टू वन, अच्छा आई इक्वल्स टू वन। I = 1 और उसमें फिर 2 ऐड होगा 3 और फिर ऐड हुआ तो 5 होगा, करके दिखाओ। तो वैसे तो होना ही चाहिए, 2 ओके सर। मिनट का काम है। गौरी, आपने फिर से वहां पे जो लिखा है ना वो ऑड का ही कंसेप्ट लिखा है, फिर इवन आउटपुट कैसे आ रहा है आपको? अच्छा इज नॉट इक्वल टू वन, ऐसा कर दिया क्या? अच्छा गौरी, उसमें ऐसा लिखो ना, I% 2 = 0, ऐसे पे नहीं आ रहा है क्या? वो कंफ्यूज करके वैसा करके दिखाओ ना, ये भी ठीक है, इसका आउटपुट आ रहा है देन इट्स गुड, बट = 2 पे आना चाहिए, = 0 पे। अच्छा I = 0 बोला ना, I = बोलो। आपने I = 0 बोला ना आपने, नहीं समझ रहा है मेरे को, क्या बोल रहे हो? I = 0 बोला ना आपने। I = 0 बोला मैंने, नहीं I = 0 नहीं, I modulo 2 = 0 इफ में जो लिखा हुआ है ना वहां पे। ओके ओके सर, समझा क्या? टुडे वो एब्सेंट, नहीं समझा? ठीक है, मैं आपको किसी का कोड भेजता हूँ व्हाट्सएप पे, वो आप देखो आप। लेकिन जो मैंने किया ये मतलब चल सकता है ना, क्योंकि आउटपुट तो ये आया इवन। वही आ रहा है। अच्छा इन्होंने भी वैसे ही किया, करण हैज आल्सो डन इन द सेम वे। जानवी, ये एक बार ट्राई करो, जस्ट मुझे देखना है कि क्या होता है उसमें, क्योंकि सिद्धि वाज ट्राइंग इन दिस वे ओनली एंड शी वाज नॉट गेटिंग इन योर प्लेटफॉर्म। अरे मैंने व्हाट्सएप किया, देखो आप।
सिद्धि आ गया क्या? हाँ सर, देयर इज अ पाइथन की कोड, आईडी है मेरे को। हाँ एक मिनट, सेम कोड सर। करो करो सेंड करो मेरे को। ओनली निशा, पूजा, श्रेया एंड सुनील, फोर स्टूडेंट्स, व्हाट हैपन टू यू? निशा नीलगे, आपको सैंपल के लिए चाहिए तो मैं यहाँ पे डेस्कटॉप पे दिखा देता हूँ मैं आपको, ये सैंपल है ताकि आपको अगर ऑड का है वो इवन का आपको करना है। ये करके आ रहा है सिद्धि ऐसा जी को, यही कोड का आउटपुट है ना वो? यस सर।
ओके आई गेस आप लोगों को आ गया होगा, सबने थोड़ा अलग अलग ढंग से किया है तो कोई बात नहीं। सुनील आपका क्या हुआ? ठीक है अभी एक और दूसरा प्रॉब्लम करते हैं। देखो इधर दोज़ वे हैव डन इट्स गुड, दोज़ वे हैव नॉट और समथिंग दे आर डूइंग विल फोकस ओवर हियर। टेबल प्रिंट करना है ठीक है, कैसे करेंगे यूजिंग व्हाइल लूप वो भी। नम इज इक्वल टू 3, आई इज इक्वल टू 1, व्हाइल आई less than 11 print क्या प्रिंट करेंगे? num into num into i is equal to num into i, ऐसा किया तो जैसे कि num तो कॉन्स्टेंट है 3 into i 1 हो गया 3 into 1, यहाँ पर खाली ये दिख शो करने के लिए आएगा यहाँ पे बस दैट्स इट। इज इक्वल टू 3 इंटू 1, यहाँ पे मल्टीप्लाई होगा 3, बाद में 3 इंटू आई 2 हो जाएगा, उसके लिए हमें यहाँ पे एक चीज डालनी पड़ेगी i प्लस इज इक्वल टू 1। अगर सिंटेक्स करेक्ट है तो इट वुड हैव रन, इज इट करेक्ट? Have you understood this? Should I explain? Hello. Got it. कर देता हूँ मैं कि I am getting a response of one student only. हमें प्रोग्राम क्या करना है, हमें प्रिंट करना है 3 का टेबल प्रिंट करना है बट वाइल लूप को यूज करके। तो हमें क्या होता है जब भी हम कोई टेबल लिखते हैं तो क्या लिखते हैं 3 1 3, सपोज 3 की बात करूंगा मैं तो 3 2 6, 3 3 9, 3 4 12, 3 5 15, 3 6 18, 3 7 21, 3 8 24, 3 9 27। तो ये जो एक चीज कॉन्स्टेंट आ रही है, क्या ये जो 3 है कॉन्स्टेंट है, मैं क्या करता हूँ इसको मैं एक नम करके वेरिएबल ले लेता हूँ और वहां पे 3 असाइन कर देता हूँ। बाद में ये जो है इंक्रीमेंट हो रहा है तो इसको मैं आई ले लूंगा ठीक है, ये आई ले लिया और ये नम ले लिया, तो मैं ये देखूंगा कि जो रिजल्ट आ रहा है मुझे इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन पे आ रहा है, जो भी आ रहा है उसके हिसाब से मैं यहाँ पे वो रिजल्ट डालूंगा। तो मैंने क्या किया, ये जो रिजल्ट है ये रिजल्ट क्या है, 3 into 1, 3 into 2, 3 into 3, 3 into 4, मतलब num into i, num into 1, num into 2, num into 3, num into i, num into जैसा भी है सब जगह num into i ही है, वो i 1 है तो 3 into 1, i 2 है 3 into 2, i 3 है 3 into 3, लाइक वाइज। सो हमने क्या किया यहाँ पे num into i,
ठीक है, तो रिजल्ट सेव हो गया। अभी इशू क्या होता है कि ये जो चीजें है LHS वाली, ये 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 प्रिंट कैसे होगी, तो उसके लिए सिंटेक्स क्या है, तो प्रिंट के अंदर प्रिंट लिख के आप नम लिखो। अगर मैंने इस नम को डबल इन्वर्टेड कॉमा में या सिंगल इन्वर्टेड कॉमा में लिख दिया तो वो नम को एज ए स्ट्रिंग ले लेगा वो, तो यहाँ पे नम आ जाएगा फिर, ठीक है, यहाँ पे नम आ जाएगा। करके दिखाता हूं मैं, ये देखो नम इंटू वन, नम इंटू टू, नम इंटू थ्री, ऐसा आ रहा है। फिर आप बोलोगे ये क्यों फिट यहाँ पे रिजल्ट आ रहा है, क्योंकि यहाँ का रिजल्ट ये यहाँ से ले रहे हो, ये नम तो ऊपर डिफाइन किया हुआ, इसीलिए इसलिए हम लोग उसको ना ही सिंगल कोट में लिखेंगे ना ही डबल कोट में लिखेंगे, क्योंकि वहां पे हमें एग्जैक्टली उसकी वैल्यू चाहिए। ये हो गया पहली चीज। अभी दूसरी चीज, नम एंड आई के बीच में मल्टीप्लीकेशन साइन चाहिए, बट मल्टीप्लीकेशन का साइन क्या है, वो शो करने के लिए, वो कुछ करेगा नहीं, करेगा यहाँ पे, यहाँ पे करना चाहिए उसने रिजल्ट में, तो शो करने के लिए मैंने स्मॉल एक्स से डिनोट कर दिया है उसको, ठीक है, तो स्मॉल एक्स डाल दिया है, और वो एज ए स्ट्रिंग लेना चाहिए क्योंकि वो एज इट इज वहां पे है, उसको कुछ परफॉर्म नहीं करना चाहिए वहां पे, तो इसीलिए मैंने वहां पे उसको सिंगल कोट में लिख दिया मैंने, ठीक है। बाद में फिर से कॉमा, फिर आई। अब ये आई कैसे काम करेगा, तो जैसे प्रिंट आई काम करता था, तो प्रिंट आई में क्या करता था कि आई इज इक्वल टू वन से स्टार्ट करते थे, आई इज इक्वल टू वन, आई इज लेस देन 11, यस, तो यहाँ पे वन डाल दो, फिर वन आ गया, तो यहाँ पे रिजल्ट क्या आ जाएगा, नम इंटू वन मतलब थ्री इंटू वन, थ्री आ गया। फिर इंक्रीमेंट करो आई को, तो आई इज इक्वल टू आई प्लस वन मतलब टू, तो टू इज लेस देन 11, सो थ्री इंटू टू, यहाँ पे थ्री एक्स टू ऐसा आया, और यहाँ पे फिर क्या हुआ, नम मीन्स थ्री, आई इज टू, सो थ्री टू जा सिक्स, फिर इंक्रीमेंट करो आई को, तो आई क्या हो जाएगा, टू से थ्री हो जाएगा, सो थ्री इज लेस देन 11, सो नम इज थ्री इंटू एक्स इंटू आई इज थ्री, सो इज इक्वल टू, फिर इज इक्वल टू भी जो है वो एज इट इज ही छपना चाहिए यहाँ पे, इसलिए वैसा लिखा हुआ है, ठीक है। ये थोड़ा आगे क्यों हो गया, क्योंकि यहाँ पे ये डबल डिजिट में आ गया इसीलिए, बाकी सारे जगह पे सिंगल डिजिट में आया इसीलिए। सो नम इंटू आई, नम इंटू आई मीन्स अगेन नम थ्री, थ्री जा नाइन, ऐसे करते करते जब मान लो 10 हो गया, ये 9 प्लस 1 करके 10 हो गया, 10 इज लेस देन 11, यस, सो नम 3 इनटू 10 दैट इज इक्वल टू, इक्वल टू भी एज इट इज आएगा वहां पे छप के प्रिंट करके, 3 इनटू 10 तो क्या आ जाएगा, 30 आ जाएगा। तो ये इस वजह से क्लियर हो जाता है हमारा कॉन्सेप्ट, 3 इनटू 1, 3 इनटू 2, 3 इनटू 3, 3 इनटू 4, 3 इनटू 5, 3 इनटू 6, 3 इनटू 7, 3 इनटू 8, 3 इनटू 9, 3 इनटू 10. आर यू गेटिंग दिस? यस सर। यस सर। यस। आई होप सो। यस सर। खाली इसमें काम क्या है, तो ये सिंटैक्स को याद रखने का, और याद रखने की जरूरत नहीं है, आप आपके हिसाब से एक्सपेरिमेंट करो, मतलब खुद से लिखो और गलतियां होती है तो उधर चेंजेस करो तो अपने आप आ जाएगा। अभी फिलहाल करना नहीं है, खाली मैं बोलने के लिए बोल रहा हूँ वैसे बस। अभी देखो ये चार प्रोग्राम हम लोगों ने कैसे किए, तो हम लोगों ने वाइल लूप से किया, अभी बाकी के प्रोग्राम हम लोग क्या करेंगे, तो फॉर लूप से करेंगे। जैसे कि प्रोग्राम टू प्रिंट फर्स्ट 10 नंबर यूजिंग फॉर लूप, अभी फॉर लूप से देखो हमारा चीज कितना आसान हो जाएगा। प्रोग्राम टू प्रिंट 10 नंबर यूजिंग फॉर लूप, 10 नंबर यूजिंग फॉर लूप, तो फॉर लूप का मैं बताता हूँ कितना एडवांटेज, कुछ नहीं करना है, फॉर आई इन रेंज क्या करेंगे, 1, 10 लिखना है ना, तो हमें मालूम है जब हम लोग यहाँ पे 11 लिखते हैं तो 10 तक रन करता है, ठीक है, रेंज फंक्शन है वो, ठीक है। प्रिंट इस वजह से आ गया सिंपल, तक क्या हुआ, तो मैंने बताया था कि रेंज फंक्शन जो होता है उसको हम लोग कैसे यूज करते हैं, लास्ट सेशन बताया था फॉर आई इन रेंज 1 टू 10, 1 टू 11 किया तो 1 से स्टार्ट करेगा
और 10 तक लेगा. अब प्रिंट आई डायरेक्टली कर दिया हम लोगों ने, तो आई की वैल्यू क्या क्या ले रहा है, 1, 2, 3, 4, 5, 6 अप टू 10 ले रहा है. ठीक है, अगर इसमें मुझे 0 से 10 तक प्रिंट करना पड़ता या 0 से 9 तक, तो यहाँ पे 0 ले लेता और यहाँ पे अगर मैं 10 देता तो इस केस में मुझे क्या प्रिंट करके देगा, वो क्या प्रिंट करके देगा, 0 से 9 तक प्रिंट करके देगा, 0 से 9 तक प्रिंट करके दिया आउटपुट पे. क्यों? क्योंकि इट विल स्टार्ट विद 0 और 10 मतलब उससे एक नंबर कम, तो 9. Sunil, are you there? Yes, sir. Yes, sir. Can you tell me kya output pe kya aayega? Sir, 2 se 14 tak. Good. Very good. 2 se leke 14 tak aa gaya. Theek hai? So is wajah se first 10 number bola hua hai, to hum log kya karenge? 1 se leke 10. अभी क्या बोल रहे हैं ये, फर्स्ट 10 इवन नंबर, फर्स्ट 10 इवन नंबर. टेन इवन नंबर यूजिंग फॉर लूप. कैसे करेंगे, फॉर आई इन रेंज फर्स्ट 10 इवन नंबर, सो 1 से लेके 21 टू 10th जो इवन नंबर होगा वो क्या होगा, 20 होगा हमारा. ठीक है, 1 से लिया या 0 से लिया कोई फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि नहीं 0 से नहीं लेंगे, 1 से लेंगे क्योंकि उसने 0 ले लेगा, देखते हैं वो भी करके. 1 से लिया तो पहला वाला नंबर लेगा नहीं, वो 2 वाला लेगा वो डायरेक्टली, क्योंकि अगर कंडीशन डालने वाले, क्या कंडीशन डालने वाले, इफ I modulo 2, even number बोला है ना, is equal to 0. Print I. ठीक है, लेट्स सी क्या आ रहा है, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 करेक्ट है, करेक्ट है, हैव यू अंडरस्टूड दिस, कैसे हुआ, वो आई की वैल्यू क्या कर रहा है, वो 1 से लेके 20 तक ले रहा है, लेकिन जब यहाँ 1 आ रहा है उस टाइम में 1 मॉडुलो 2 क्या आएगा, 1 which is not equal to 0, but यहाँ क्या बोला, equal to 0 होगा तभी print करना i की value, तो 1 की value वो print नहीं करेगा, जिस i की value पे यहाँ पे 0 answer आ रहा है वही value print होगी. अभी 2 किया, so 2 modulo 2 क्या हो जाएगा, 0, so यहाँ पे 2 आ जाएगा, sorry यहाँ पे 2 आ जाएगा, तो 2 आ गया, फिर 3, next i की value क्या आ जाएगी, 3, तो 3 मॉडुलो 2, फिर 3 की वैल्यू पे 0 नहीं हो रहा है, 1 हो रहा है, सो 3 नहीं आएगा, 4 मॉडुलो 2, सो 2 आ जाएगा, यहाँ 0 आ जाएगा, 2 4 मॉडुलो 2 पे रिमाइंडर क्या आएगा, 4 को 2 से डिवाइड किया तो 0 आता है, तो 4 प्रिंट होगा, फिर 6 प्रिंट होगा, 8 प्रिंट होगा, इस वजह से इवन नंबर प्रिंट हो गया. ठीक है, फर्स्ट
10 odd numbers. Just a second, I'll be there. So odd number using for loop कुछ नहीं है उसमें. Even number आपको समझ में आया होगा. Odd number में क्या करेंगे? Not equal to zero. Then print the i. So 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19. अगर इसको मैंने one किया और यहाँ पे equal to किया. तो भी सेम आएगा. अभी दूसरा स्टाइल यूज करते हैं. ऑड नंबर है ना, वन से स्टार्ट करेंगे. यहाँ पे डालूंगा उससे कम आएगा, मतलब 19 डाला तो 18 प्लस 20 हो जाएगा, 18 डाला तो 17 प्लस 20 हो जाएगा.
फोर भी आ रहा है, व्हाई इट इज सो? अच्छा टू प्लस समथिंग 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 वर्क, प्रीति प्रीति हेलो, शी इज नॉट देयर, यस सर। आपका वाला कैसे यूज करेंगे इसमें, लॉजिक बताओ। मैं वही कर रहा था, व्हाइल लूप में तो ठीक है सर। आई प्लस वन, आई प्लस वन किया और उससे नहीं होगा, वो और नंबर प्रिंट करना है फर्स्ट टेन। टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट नाइन टेन इलेवन ट्वेल्व, हो रहा है क्या वो? बोलो सर, अगर आई लॉक किया तो क्या बोल रहे हो? हेलो सर, तो मैंने किया था ना एक्चुअली। वो मैंने ऐसा क्यों किया है, क्योंकि वाइल्ड लूप में वन ऑफ स्टूडेंट शी हैज इम्प्लीमेंटेड कि आई प्लस इज इक्वल टू वन, यहाँ पे था ना, वहां पे उसने आई प्लस इज इक्वल टू टू कर दिया था और बीच के जो लाइंस थे इफ वाला वो हटा दिया था, तो वहां पे रन हो रहा था। तो मैं वही सोच रहा था कि फॉर में रन होगा क्या वैसा ऐसा। Somebody was saying something. क्या बोल रहे थे बीच में, कोई बोलो? Smile was saying or somebody else was saying something. Hello. बोलो ठीक है। वैसे ऑड के लिए तो मैंने बताया जैसा वैसा ही करेंगे तो हो जाएगा, इसमें कोई दिक्कत, इसलिए मैंने फॉर लूप में भी यही लॉजिक लगाया था आपका व्हाइल लूप में, ताकि इफ करके करते हम लोग तो इधर भी काम आएगा उधर भी काम आएगा। हेलो सर। हाँ हाँ सर, और के लिए सर 1,21,2 कर सकते हैं सर? That's what I want to listen to you, listen from you. डिफरेंस जो आएगा बीच में टू का आएगा, एग्जैक्टली प्रिंट आई डायरेक्टली। ये ऑड के लिए कि ऐसा भी रन हो सकता है, ओके। इवन के लिए कॉमा वन सर लास्ट, ऐसा दूसरा लॉजिक लगेगा वो। जीरो से स्टार्ट करना है और टू टू का डिफरेंस रखना है। जीरो टू फोर सिक्स एट टेन ट्वेल्व फोर्टीन सिक्सटीन एटीन ट्वेंटी, तो यहाँ पे क्या आएगा? दो तीन चार पांच छ सात आठ नौ दस ग्यारह, तो क्या करेंगे? थोड़ा सा गड़बड़ हो गया, बोलो अभी। टू फोर सिक्स एट टेन ट्वेल्व फोर्टीन सिक्सटीन एटीन ट्वेंटी, दो दो चार दो छः दो आठ दो दस, अभी बराबर हो गया है ना। तो ये इवन के लिए ऐसा हो जाएगा। फिलहाल हम लोगों ने ऊपर में हेडिंग डाली है ऑड के लिए, तो मैं ये वाला ऑड का इस वजह से रखता हूँ ताकि आपके पास एक एग्जाम्पल रहेगा, ठीक है? ये हो गया, अभी नेक्स्ट प्रोग्राम देखते हैं हम लोग। ये करता क्या है अब मैं बता देता हूँ जिसको नहीं समझ में आया, कि जब आप सिंपल वन टू ट्वेंटी वन लिखते हो, जैसे कि आपने
मैं एक अलग इस पर करके दिखाता हूँ आपको। जब आप ऐसा लिखते हो 1 से 21, तो वो 1 से 20 तक प्रिंट करता है। वन से ट्वेंटी तक प्रिंट करेगा, ठीक है। तो अगर आपको ऐसा चाहिए कि 1 से 20 कंटिन्यू, मतलब विद द डिफरेंस ऑफ बाय डिफॉल्ट दो नंबर के बीच का डिफरेंस, वो बाय डिफॉल्ट 1 लेता है। आप 1 और 2 के बीच का डिफरेंस 1, 2 और 3 के बीच का डिफरेंस 1, 3 और 4 का डिफरेंस 1, पता आपको क्या चाहिए, 1 से 21 के बीच का नंबर प्रिंट करने हैं, बट उसके बीच में जो डिफरेंस है हर नंबर के बीच में 2 का डिफरेंस आना चाहिए। आप comma 2 कर दो तो यहाँ पे जो बताओगे वो दो नंबर के बीच का डिफरेंस आएगा। जैसे 1 और 3 के बीच का डिफरेंस 2 आया, 3 और 5 के बीच का डिफरेंस 2 आया, 5 और 7 के बीच का डिफरेंस 2 आया, 7 और 9 के बीच का डिफरेंस 2 आया, 9 और 11 के बीच का डिफरेंस 2 आया, लाइकवाइज, ठीक है। इसी वजह से आपने यहाँ पे 2 के जगह पे 5 कर दिया, तो ये 1 से 21 के बीच में नंबर प्रिंट करेगा, स्टार्ट करेगा 1 से, लेकिन 1 के बाद फिर नेक्स्ट नंबर 6, क्यों 1 प्लस 5 6, उसके बाद 11, क्यों 6 प्लस 5 11, तो दो नंबर के बीच का जो डिफरेंस होगा वो 5 होगा, एंड देन 6 11 प्लस 5 16, एंड 16 प्लस 5 21 होता है। बट यहाँ जो भी रेंज यहाँ सेट करते हैं हम लोग, दैट रेंज वो लास्ट वाला नंबर वो इंक्लूड नहीं करता, उससे -1 करके इंक्लूड करता है, ठीक है। तो दिस इज इस वजह से, अगर आप डायरेक्टली 1 to 21 लिखते हो तो वो 1 से 21 प्रिंट करेगा, दो नंबर के बीच का डिफरेंस 1 रखेगा। अगर आप यहाँ पे कुछ रेंज सेट करते हो तो उन दो नंबर के बीच का जो होगा यहाँ से लेकिन यहाँ तक प्रिंट करता है, 20 तक प्रिंट करेगा, और दो नंबर के बीच में कंसेक्यूटिव नंबर के बीच में डिफरेंस 5 का रखेगा वो, अगर 5 लिखा है तो साथ में प्रिंट देना पड़ेगा आपको तभी। ठीक है, हार्डली 5 मिनट्स विल फिनिश, एक्चुअली ये हो गया आपका 10 मिनट्स विल फिनिश। प्रोग्राम टू प्रिंट ऑल इवन नंबर्स बिटवीन 1 2 7 8 9 7 5 3, ऑल इवन नंबर बिटवीन 7 9 9 7 3 5, तो कैसे करेंगे बताता हूं मैं। अगर आपको कोई भी नंबर बोला हुआ है तो वही फॉर आई इन रेंज, सपोज आपको बोला होता 1 से 20 के बीच के इवन नंबर प्रिंट करने के लिए, तो आपके 1 से 20 के बीच में, चलो 1 से 20 के बीच में बोला होता, तो आपने क्या क्या होता था, तो पहला नंबर कहाँ से आता है, 2 से आता है, तो 2 20 और 2 के बीच में डिफरेंस ये आना चाहिए, प्रिंट आई, ठीक है। इससे क्या होता है 2 4 6 8 आ गया, तो 1 2 3 4 5 6 7 8 9, ठीक है, 9 ही आया, 10 आना चाहिए था। तो जहां तक बोला हुआ है ऐसा +1, ठीक है। मैं कर क्या रहा हूं मैं बताता हूं मैं आपको। अगर मान लो ये बोला होता 1 से लेके इस नंबर के बीच में आपको इवन नंबर प्रिंट करना है, तो मैं क्या बोल रहा हूँ, फिलहाल मैं क्या करता हूँ, मुझे 1 से लेके 20 तक का नंबर प्रिंट करना है, जितने भी इवन नंबर है इन नंबर के बीच में। तो मैं क्या करूंगा, पहला इवन नंबर 1 तो नहीं है तो मैं डायरेक्टली 2 से स्टार्ट करता हूँ, अगर इस वे से जा रहे हैं हम लोग, तो नेक्स्ट नंबर क्या लिखेंगे हम लोग, ऑल इवन नंबर बिटवीन 1 टू 20, तो
20+1 21 डाल दो आप, और बाद में कॉमा 2 कर दो, इसको आप रन करोगे तो इस वे से आ रहा है। अगर मान लो यहाँ बोला होता ऑल इवन नंबर बिटवीन 1 एंड 40, इवन नंबर की बात कर रहा हूँ मैं, तो क्या करते थे यहाँ पे 41 कर देते थे, 2, 4, 6, 8 ऐसे करके, ठीक है। अभी अगर आपने क्या बोला हुआ क्वेश्चन में, ऑल इवन नंबर बिटवीन 7 1 to 78 7 lakh 89,735, तो वो बहुत टाइम लेगा, फिर भी मैं जो बोला हुआ है तो अपने को करने का है। उसमें 35 बोला हुआ है बाय डिफॉल्ट, वो ऑड नंबर है, तो इससे पूछने वाला जो इवन नंबर क्या होगा 3, 4 होगा, तो हमें ऐड करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो अगर ऐड भी किया तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कि 36 भी लिखा तो भी 36 उसमें आएगा नहीं, काउंट 35 काउंट आता, 35 इज एन ऑड नंबर तो वो आएगा नहीं, बाय डिफॉल्ट लास्ट इवन नंबर 34 का ही रहेगा। तो आप चाहो तो प्लस 1 ऐड कर सकते हो, नहीं किया तो भी चलता है, ठीक है। अभी इसको हमने रन किया तो वो स्टार्ट हो गया, वो अभी आप सुबह में आ जाओ तो मिल जाएगा आपको पूरा, ठीक है। क्योंकि अभी कहाँ तक है वो 4,000 5,000 में पूछा, सो कहाँ तक पहुंचना है 7 1 10 100 1,000 10,000 लाख, 7 लाख पे पहुंचने का है, अभी वो 7,000 पे आया, 8,000 पे आया वो, ठीक है। सो हम लोग क्या करेंगे, स्टॉप कर देंगे उसको, ठीक है। तो इसलिए छोटे नंबर से स्टार्ट करने का, फिर थोड़ा बड़ा करने का, थोड़ा बड़ा करने का, और लास्ट में जो है फिर वही लॉजिक पे आपने इम्प्लीमेंट कर देने का। ये समझा क्या आपको? किसी को थोड़ा सा भी डाउट है तो प्लीज आस्क। सर बोलो। सर अभी ये लॉजिक से किया ना तो सर स्टॉप नहीं हो रहा है बस 78,000 पर। आपके इस पे स्टॉप नहीं हो रहा है क्या? नहीं सर, वो कंटिन्यू जा रहा है, मतलब अभी तो 98 पर चला गया। हाँ तो मेरे पे यहाँ पे स्टॉप बटन दिया हुआ है थोनी में। आप किस पे कर रहे हो? सर अपने आप सर थोनी पर ही कर रही हूँ। थोनी पे देखो ना, यहाँ पे स्टॉप बटन दिया हुआ है। सर मतलब अपने आप नहीं होता है क्या वो स्टॉप? जब वो आउटपुट फाइनल रीच कर देगा तब स्टॉप हो जाएगा। सर पर वो अच्छा नंबर बड़ा लिया है ना हम लोगों ने, 7 लाख का लिया है, अभी 7 करोड़ का लोगे तो और टाइम लेगा, 7,000 का लिया होता तो जल्दी हो गया होता था ऐसा। ओके ओके सर चलिए। लास्ट प्रोग्राम है, प्रोग्राम टू प्रिंट द फर्स्ट 90, हाँ ये देखो फर्स्ट 9,89,752 odd numbers. हमें first 9,89,752 odd numbers print करने, कैसे करेंगे? ठीक है, कैसे करेंगे? छोटे नंबर से स्टार्ट करेंगे। सपोज मुझे बोला होता कि एक प्रोग्राम लिखना है टू प्रिंट फर्स्ट 10 odd numbers, फर्स्ट 10 odd numbers ऐसा बोला होता, क्या करते थे? फॉर आई इन रेंज 1, क्योंकि 1 odd number है तो हम 1 से स्टार्ट करेंगे, फर्स्ट 10 odd number, तो क्या करना है 2 into 10, ऐसा किया प्रिंट आई 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19, तो फर्स्ट 10 odd number बोला है तो इस वे से गए हम लोग, 1 से स्टार्ट किया और 10 odd number है तो 2 into 10 और ये 2, ठीक है। मान लो मैंने यहाँ पे प्लस 1 भी डाल दिया होता, जैसे कि हम लोग इवन में प्लस 1 पे जा रहे थे,
टेन बोला है तो इसे इसलिए प्लस करने की जरूरत नहीं, वहां पे भी इवन था तो प्लस करने की जरूरत नहीं थी हमें, ऑड था तो प्लस करने की जरूरत, ऑड था तो इसलिए प्लस करने की जरूरत नहीं थी। एक सेकंड, इसको अगर हम लोगों ने ऐसा किया तो भी उतना ही आ रहा है, ठीक है। तो आप इस वजह से जाओ या इस वजह से जाओ, ऐसी बात है। अगर मान लो मैं इसी वे को पकड़ के चलता हूँ, एक ही लॉजिक पकड़ के चलेंगे, अभी मान लो मुझे बोला होता फर्स्ट राइट ए प्रोग्राम टू प्रिंट फर्स्ट 20 ऑड नंबर्स, फर्स्ट 20 ऑड नंबर्स क्या करेंगे, 2 into 20, 2, 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 37, 39, तो इस वजह से फर्स्ट 20 ऑड नंबर्स हमें मिल गए। अभी हमारा क्वेश्चन क्या है कि हमें फर्स्ट 989,752 ऑड नंबर्स चाहिए फर्स्ट, तो क्या करेंगे, शुरू हो जाएगा। अभी 1000 पे गया है, 1000, 2000, 3000 ऐसे करते करते 9 जो भी, जब उसको इसका जो ऑड नंबर आएगा लास्ट वाला नंबर उसको स्टॉप हो जाएगा। बट आप देखो लास्ट का जो डिजिट है सभी में वो ऑड ही है, कहीं पे भी इवन नहीं है वो। तो कभी भी कोई बड़ा नंबर बोले छोटे नंबर से स्टार्ट करने का। अरे स्टॉप, हैव यू अंडरस्टूड दिस प्रोग्राम? यस सर, यस सर। हाँ, किस किस को समझ में आया चैट में रिप्लाई करो। प्लीज रिप्लाई इन चैट, दोज हू हैव लिटरली अंडरस्टूड। Today Priya is absent. Okay. अभी एक लास्ट इवेंट, दो मिनट लास्ट के उसका खत्म हो जाएगा। कभी भी आप प्रोग्राम लिखते हो आपको मालूम है, हमेशा एक ही अर्थ का उसका लॉजिक जो है पहले सोच लेने का उसके बाद लिखने का। अभी जैसे कि यहाँ पे इवन नंबर बोला था तो हम लोगों ने वाइल लूप यूज किया है, तो वाइल लूप का सिंटेक्स ठीक है, पर आप चाहे सी में लिखो चाहे आप पाइथन में लिखो, लेकिन लॉजिक पहले वर्क करना चाहिए। इसीलिए क्या करते हैं ड्राई रन कर लेने का उसको। ड्राई रन मतलब हमेशा आप याद रखो, जब भी हम प्रोग्राम करेंगे आपके पास नोटबुक और पेन होना चाहिए। ड्राई रन क्या होता है कि ये लॉजिक वर्क कैसे करेगा, सपोज इसका नहीं बताता हूं मैं, एक छोटा सा प्रोग्राम करना है हमें, सम ऑफ टू नंबर्स। तो क्या करते हैं हमारा ड्राई रन कैसे होगा उसका, हम लोग पहले उसके बारे में सोचेंगे, उसका एल्गोरिदम लिखते हैं या उसके स्टेप लिखते हैं। तो हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, पहले उसका ड्राई रन करेंगे। ड्राई रन मतलब रफ में हम लोग लिखेंगे, उसका लिखेंगे हम लोग दो नंबर सोचेंगे, एक नंबर ए होगा एक नंबर बी होगा, ठीक है। फिर ए को कॉल कर लो आप या ए को एक वैल्यू असाइन कर लो। सपोज मैंने ए को वैल्यू असाइन किया 2, बी को वैल्यू असाइन किया 3। क्या करना है हमें प्रोग्राम में, सम ऑफ टू नंबर। तो एक वेरिएबल लेंगे सी, ठीक है, इसको मैंने ऑलरेडी इंट करके दिया हुआ है, यहाँ पे डिफाइन कर दिया मैंने, ठीक है। फिर एक वैल्यू लेंगे इंट सी, दैट इज इक्वल टू ए प्लस बी, int c is equal to a plus b। ये लॉजिक आ गया। बाद में क्या करना पड़ेगा, प्रिंट। सम इज इक्वल टू सी,
ये सम ऑफ टू नंबर के लिए नॉर्मली ये एक लॉजिक बैठता है हमारा, इसमें कि आपके थोड़े बहुत प्रोग्रामिंग का भी पार्ट आ जाता है और थोड़ा बहुत ये, तो इस चीज को हम लोग क्या बोलते हैं, ड्राई रन। अभी आप लोग क्या होता है कि जब हम लोग ए प्लस बी स्क्वायर करते हैं, हम लोग सीखते हैं, तो हमें ए प्लस बी क्यूब भी इजी लगने लग जाता है, हम लोग कर लेते हैं। जब बट बाइनोमियल थ्योरम पे आते हैं हम लोग ए प्लस बी रेस टू पावर एन पे, तो समझ में आता है कि अब उस टाइम में हमको डायरेक्टली सर क्यों नहीं बोलते थे फॉर्मूला यूज करने के लिए या ए प्लस बी रेस टू पावर फोर के लिए, तो उसको ए प्लस बी स्क्वायर इंटू ए प्लस बी स्क्वायर करके सॉल्व करने के लिए बोलते थे। तो वो जो रहता था ना, दैट इज स्टेप बाई स्टेप। तो हर एक प्रोग्राम को लिखने से पहले उसका ड्राई रन करके देखना, और उसके बाद आप लिखना स्टार्ट करो उस प्रोग्राम को, तो गलतियां जो होंगी वो नहीं होंगी। फिलहाल तो हम लोग बहुत छोटे छोटे प्रोग्राम कर रहे हैं, इसलिए इसमें कुछ ज्यादा स्टेप नहीं है, दो स्टेप पे तीन स्टेप पे इसमें आ रहा है आंसर। बट एज वी विल मूव अहेड, आगे जाएंगे हम लोग, अभी मैं नंबर पैटर्न, स्टार पैटर्न, ठीक है, ये सब करने वाले हम लोग आगे, तो वहां पे फिर ड्राई रन ही काम आएगा आपको। तो ड्राई रन कर लो, और उसके बाद फिर आप उसको लॉजिक अगर आपका समझ में आ गया तो उसके हिसाब से फिर आप उसको प्रोग्रामिंग में डाल दो आप, ठीक है। Are you getting it? Yes, sir. So, आज का सेशन हम लोग यहीं पे खत्म करते हैं, कल हम लोग फंक्शंस पढ़ेंगे, फंक्शंस पढ़ेंगे एंड कुछ क्वेश्चंस, तीन या चार क्वेश्चंस भी ऐसी प्रोग्राम करेंगे हम, ठीक है, और टाइम मिलेगा तो लैम्डा फंक्शन भी कर लेंगे। वैसे छोटा सा ही है वो, तीन पेज का है खाली ये वाला फंक्शंस जो है, और एक अलग से लैम्डा है वो भी छोटा सा ही है। सो इफ पॉसिबल लैम्डा फंक्शन आल्सो वी विल ट्राई टू फिनिश, ठीक है। इन टुडेज सेशन इफ यू हैव एनी डाउट यू कैन आस्क राइट नाउ, आई एम गिविंग यू 2 मिनट्स ऑफ टाइम टिल आई एम सर्कुलेटिंग द अटेंडेंस, एंड in case if you are not having doubt tomorrow you can ask, but I'll love to ask if you, I'll be happy if you are going to ask me the doubt now.